हेलो दोस्तों, तो देखिए हमारे पास एक वेस्टर्न कंपनी की टीवी आई है। दोस्तों इसके अंदर एक प्रॉब्लम है कि हमारा जो इसका जो पिक्चर है वो आ रहा है, पर लेकिन इसकी आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों। तो देखिए हमने ये लगा दिया, टाइम लगाएगा। तो देखिए दोस्तों हमारा जो इसका पिक्चर है वो एकदम क्लियर आ रहा है, क्योंकि हमारे पास साउंड इसकी आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों। लीड आ रही वापसी, ये ऑडियो वाली लीड है क्योंकि हमने निकाल दी है। देखिए दोस्तों ये किसी भी काम नहीं कर रही, ये हमारा सेटअप बॉक्स है। देखिए चलिए दोस्तों हम इसे रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों हमने इसका जो टीवी था वो भूल लिया है। देखिए हम इसकी जो वायरिंग थी पहले वो चेक करेंगे, तार वार टूटा हुआ तो नहीं है। फिलहाल में दोस्तों इसकी वैसे भी कोई कंपोनेंट कोई सारे ओके हैं हमारे। देखिए कोई हमारा कैपेसिटर नहीं पूरा हुआ है। इसकी हमारी जो इसकी मीन ऐसी थी वो भी हमारी। देखिए दोस्तों हमारी टीवी ऑन है इसकी। ये ऑडियो वाला सेक्शन होता है, इसमें से ऑडियो आती है। तो दोस्तों देखिए इसमें हम इसको टच कर रहे हैं तो ऑडियो नहीं आ रही दोस्तों। तो दोस्तों देखिए हमारा जो 18-15 ट्रांजिस्टर था वो शॉर्ट हो गया है। ये देखिए हो गया, इसलिए हमने ये निकाल दिया। तो चलिए आपको टीवी को ऑन करके दिखाते हैं हमारा आवाज़ इसके अंदर आती है या नहीं। चलिए और हमारा आवाज़ थी वो प्रॉपर आ गया। देखिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो हमारे देखिए दोस्तों हमारा टीवी ओके हो चुका है। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक करें, ताकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे दोस्तों। थैंक यू।